करने के लिए वो जो लोग कितना पैसा लेता है देख। ये फ्री में है ना बन रही। भाई ये आदमी काम बहुत अच्छा करता है। अगर किसी ने इंजन का काम करवाना हो, गाड़ी का काम करवाना हो, ये इस बॉस से करवा सकता है आप। काम नन्ना ही टुंडे है।